प्रो रेसलिंग एंटरटेनमेंट के जेर एहतमाम 18 ममालिक के 25 रेसलर्स मई में पाकिस्तान के 3 शहरों में मुकाबले लड़ेंगे। एंड लेडीज एंड जेंटलमैन, द वेट इज ओवर एंड राइट नाउ वी हैव द रिनाउंड रेसलर्स, द फेमस एंड वेल नोन रेसलर्स इन आवर स्टूडियोज राइट नाउ। टाइनी आरवन, बादशाह पहलवान खान एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट बॉम्बे। So first of all, I would like to welcome all of you. Welcome to Pakistan with open arms. And first of all, I would like to ask Tiny Aaron, what do you think that about Pakistan before coming in Pakistan? You heard about Pakistan, or you thought about Pakistan that there's a misconception about Pakistan that it's a terrorism and people are extremists. So what do you found Pakistan? What's your perception now? Well, you know, when I first came, you know, before I heard all these stories, Pakistan ain't a good place. Pakistan is always trouble. Well, you know, since I've been there like 3 times now. Karachi, Lahore, Islamabad, you know, I've been treated like, you know, like I'm part of you, you know. I'm Tiny Iron, half man, half amazing, half Pakistani, brother. You know, I feel I'm part of the country now, man. This place is safe, brother. You get what I'm saying? You know, because I bring love. Love is the most powerful weapon in this universe, brother. You know, and as long as you got love, you know, everything is safe, bro. Yeah. Love is most powerful than weapon. This is very good, very good. So what do you think? You're in Lahore right now, so have you tried any food, Lahori food, especially desi food? Oh yeah, I've been drinking that sweet lassi every morning, brother, man. Keeps me all pumped up, man. That sweet lassi and the keema for dinner. Yeah, keema now for dinner, sweet lassi for breakfast. Yeah. Okay, now I would like to ask Mr. Badshah Pehlwan. I would like to speak in Urdu with you. Urdu, Badshah Pehlwan Khan, aap kya samajhte hain Pakistan mein international wrestlers hain? Hum bachpan se dekhte aaye hain, main wrestling dekh ke bada hua hoon. Aaj mere liye aur tamam jitne bhi logon ke liye badi khush naseebi ki baat hai aur bade excited hain ki Pakistan mein ek mega event hone ja raha hai. Kya samajhte hain in future Pakistan mein wrestling ka kya dekh rahe hain? पाकिस्तान एक मुल्क है जिसमें मोर देन 200 मिलियन पीपल हैं, तो इनमें रेसलिंग के फैंस बहुत हैं, और लेकिन इसमें इन्हें पाकिस्तान में कोई था नहीं जो सा रेसलिंग फैंस को की डिमांड को सेटिस्फाई कर सके। तो मैं पिछले 2-3 सालों से ट्राई कर रहा हूँ कि रेसलिंग लाऊँ, अपना आर्ट जो सा मैं करता हूँ पाकिस्तान में लाऊँ। मैंने पूरी यूरोप में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया हुआ है, आगे पीछे गया हूँ, तो मेरा ये दिली ख्वाहिश थी, तो ख्वाब था कि पाकिस्तान में आऊँ, पाकिस्तान में अपने लोगों के सामने परफॉर्म करूँ। तो अभी इंशाअल्लाह अगली महीने हम आ रहे हैं, 17 मई को हम आ रहे हैं कराची में, फिर 19 को लाहौर में, और 21 को हम कराची में आ रहे हैं, इस्लामाबाद में आ रहे हैं। तो इंशाअल्लाह हम पूरे पाकिस्तान को इंजॉय कराएंगे, और फैमिलीज आएंगी, बूढ़े आएंगे, जवान आएंगे, मज़े लेंगे, और इधर हम सभी आएंगे, और मैं भी जरूर आऊँगा। बॉम्बे डियर, व्हाट यू थिंक अबाउट पाकिस्तान? यू आर इन पाकिस्तान करंटली, एंड how potential you found in the youth of Pakistan? Well, to be honest with you, first before I got here, you know, of course I heard all these rumors and it's so dangerous. I got to tell you this, I'm feeling so welcome and so home here. It's great. I've traveled 39 countries all over the globe because of professional wrestling, but I find Pakistan is like becoming my number one country now, my favorite country. Feeling very, very proud, very happy to be here, and I can't wait to get in the ring, to be honest, with all these guys, with all these gentlemen for PWE, for the World Heavyweight Championship. Okay, after going from Pakistan, what you will tell the other people all over the world about Pakistan? Before I got here, there were at the embassy in Vienna, because I'm from Austria, there was a guy, a gentleman, he's from Pakistan, he's living in Vienna, and he asked me when I come back, if I can bring pictures, videos of my trip, so he can show Austria my experience of Pakistan. And I will do that when I go back home. I will show the people in Europe how great we get treated here, how great this country really is, and I'm looking forward to that. And I wish it would be a best experience of yours. Tiny Aaron, what do you think? Are you going to take a part of this mega event? Man, PWE is a brand new franchise, a brand new unity. We're bringing professional wrestling to Pakistan for the first time, man. Each and every city, Lahore is coming, Islamabad is coming, Karachi is coming. You know, I want everybody to get involved. Go and get your ticket. Come be part of this show. It's going to be the greatest show in the world, and it's coming to Pakistan, man. PWE style. Yeah. PWE is really rocks, and it's a good initiative, by the way.
बादशाह खान, पाकिस्तान में जिस तरह से हमने देखा कि अब बड़ा एक इवेंट है, अब ये शुरुआत हो चुकी है, तो क्या समझते हैं यहाँ पर अब कोई ट्रेनिंग अकेडमीज बनेंगे? ये हम इंशा तला भी ये हम प्रोफेशनल रेसलिंग ला रहे हैं ताकि लोग देखें, जाने ये क्या है, कैसे होता है ये वो। तो फ्यूचर में हम इंशा तला पाकिस्तानी टैलेंट्स को हम ट्रेन करेंगे, इधर एकेडमीज खोलेंगे और इंशा तला फ्यूचर में हम मोर पाकिस्तानीज को चांस देंगे ताकि वो पाकिस्तान हम रोशन कर सकें प्रोफेशन की दुनिया में और पाकिस्तान एक अपनी पहचान बना सके इस फील्ड में। ओके, बोमिश, व्हाट यू फाइंड स्पेशल इन पाकिस्तान? स्पेशल first of all, the food. Yes, and especially the food. Yeah, the first thing I experienced was that the food is very spicy compared to Europe. No, but the hospitality. It's live on TV. Yes. We get treated so well here. I feel so safe, like I said before, and it's just a great experience. That's a great experience. Okay, Tiny, I want to learn this combat sport. Yeah. Can you teach me? Oh, bro, you know. I want to knock out you. I don't want to mess up your seat, bro. Can you please? It's very hard to knock out him. Seriously. Seriously, it's very hard. It's very hard. No problem, but one day, half will knock out you. Bro, you're good, man. You're good, man. Okay, बादशाह खान, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि अभी जो पाकिस्तान में जितने भी यूथ जहाँ जहाँ आप गए हैं, कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, तो कितने एक्साइटेड हैं लोग अगर यहाँ पर अकेडमी बनती है तो उसके बाद क्या समझते हैं, क्या यहाँ पाकिस्तान से भी इस तरह के लेजेंड्स बन सकेंगे लाइक टाइनी आयरन, लाइक बॉम्बे? क्यों नहीं, पाकिस्तान में बहुत टैलेंट है, तो टैलेंट ढूंढेंगे, निकालेंगे और हम पूरी दुनिया को बताएंगे कि हम भी पाकिस्तानी किसी से कम नहीं, और इंशाअल्लाह इस फील्ड में जाके, इस फील्ड में पाकिस्तानी आके इंशाअल्लाह झंडा गाड़ेंगे और इंशाअल्लाह। सो बॉम्बे, व्हाट यू थिंक दैट ऑल ओवर द वर्ल्ड, what message will be give after this mega event all over the world? The whole wrestling the wrestling fans from all over the world, they will look for this tour, you know, the focus will be on Pakistan. So at the end, I'm pretty sure that the whole world will talk about PWE, pro wrestling entertainment, and Pakistan. And wish you all the best for this mega event, and as you said, the hospitality of Pakistan, and of course this is our identity, and once again hum inko khush aamdeed kehte hain. Thank you so very much for being with us. Aur khawateen hazrat, ab hum yahan par invite karne ja rahe hain is mega event ke jo peeche जो लोग हैं, जो इस चीज़ को यहाँ पर लाए, जिन्होंने ये इनिशिएटिव लिया और जिनकी वजह से यहाँ पर ये लोग जो हैं ये पाकिस्तान में आए हैं और इंटरनेशनल रेसलिंग जो है वो पाकिस्तान में आए। द गाइज बिहाइंड दिस मेगा इवेंट, इमरान शाह, डायरेक्टर ऑफ PWE, एंड जिशान बशीर विद अस। जिशान बशीर, आपसे जानना चाहेंगे, पहले तो बहुत मुबारकबाद आपको कि आप लोगों ने एक पहला कदम रखा, बारिश का पहला कतरा ये लोग बने हैं, तो क्या समझते हैं कितना मुश्किल था? मुश्किल यकीनी तौर पे बहुत होगा, नामुमकिन के करीब तर होगा, लेकिन कितनी मुश्किल आ रही जी? बिल्कुल, थैंक यू सो मच। ये आप कह लें कि इतना मुश्किल था, आपको पता है जैसे यहाँ पर अभी पाकिस्तान की टीम, क्रिकेट टीम के साथ जो कुछ हुआ, यहाँ पर कोई भी स्पोर्ट नहीं हो रही, तो एक प्लेयर लाना किसी एक क्रिकेट टीम का इतना मुश्किल है, तो यहाँ से हमें एटलीस्ट कोई 100 टाइम्स ट्रैवल करना पड़ा यूरोप में, सबको इकट्ठा करना पड़ा और तकरीबन आप कह लें 18 कंट्रीज़ के 25 रेसलर्स, उनको एक जगह इकट्ठा करना, उनके माइंड बनाना पाकिस्तान के लिए, और जब हम माइंड बना लेते तो अल्लाह की तरफ से बस क्या यहाँ पे कोई वो हो जाता। बिल्कुल। अच्छा इमरान शाह, आपकी तरफ आते हैं, जिस तरह से जिशान भी बता रहे थे कि बड़ा मुश्किल था, तगड़ो करना पड़ी, यहाँ जाना पड़ा, वहाँ जाना पड़ा, इंटरनेशनल रेसलर्स हमारे साथ हैं, एक बहुत बड़े स्टार्स हमारे साथ हैं पाकिस्तान में, तो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से आप सेटिस्फाई हैं, मुतमईन हैं, जो आपको फेडरल या सूबाई सतह पर जो आपको सिक्योरिटी दी जा रही है इंटरनेशनल रेसलर्स को? देखिए जी, फर्स्ट ऑफ ऑल एडमिनिस्ट्रेशन इज़ ऑन बोर्ड, दे आर हेल्पिंग अस, वी हैड अ मीटिंग विद देम, सो उन्होंने जो एडवाइस किया उसके मुताबिक सिक्योरिटी है, लेकिन वो जो लाहौर वाला जो शशका कहते हैं आप, ये जो तड़का है, दैट्स मिसिंग। हम लोग इनको बता रहे थे कि हमारे लाहौर में जो हॉस्पिटैलिटी है इज़ डिफरेंट, इट स्टैंड्स आउट, लेकिन वो थोड़ा सा अगर बेटर हो जाता आई थिंक वो अच्छा हो जाता, ज़्यादा वो अच्छा हो जाता। तो ओवरऑल जो इंतजामात हैं, क्या शिकायतें हैं नाजुकी न्यूज़ के तवज्जो से, अगर आप हुकाम बाला को कुछ कहना चाहें, जो जो कमियां आप महसूस कर रहे हैं इस पूरे इवेंट में, इस पूरी कैंपेन में,
तो 92 न्यूज़ के तवस्सुल से आप कुछ कहना चाहें? देखें, पब्लिक का तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है, नो डाउट, मीडिया का भी, थैंक यू वेरी मच। लेकिन जब हम इन लोगों से निगोशिएट कर रहे थे तो हमने आपके बिहाफ पे किया ना, गवर्नमेंट के बिहाफ पे, सीएम साहब के, स्पेशली अगर लाहौर में है तो वो चीज़ कुछ एज सच हमें नज़र नहीं आ रही। तो मैं यही कहूँगा कि हमें जो लाहौर का, जो पाकिस्तान की हॉस्पिटैलिटी है, वो हम दिखाएं इनको कि हम लोग हॉस्पिटेबल लोग हैं। तो आई थिंक ये थोड़ा सा है हमारा, अभी भी रिजर्वेशन है, तहफ़ुज़ात हैं। शान, यहाँ पर एक जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि अब आप फ्यूचर क्या देख रहे हैं, क्या इसकी इंशाल्लाह ये कामयाब होगा ये इवेंट, उसके बाद यहाँ पर अकेडमीज बनेंगे, यहाँ पर लोग सीखेंगे, जिस तरह से क्रिकेट को बहुत फ़र्क दिया जाता है, क्या समझते हैं कि क्रिकेट की तरह ये भी यहाँ भी अकेडमीज बनेंगी और कोई फ्री टिकट्स वगैरह का भी कुछ है, क्योंकि ये पहला सवाल होता है पाकिस्तानी का। जी बिल्कुल, इंशाल्लाह यहाँ पर भी अकेडमीज बनेंगी। हमारा प्लान जो है, फ्यूचर प्लान यही है, दिस इज़ एग्जैक्टली व्हाट वी आर थिंकिंग अबाउट, दिस इज़ आवर टारगेट। We are bringing these wrestlers from abroad, और उसके बाद हमने यहाँ का जो local talent है उसको training centers बनाएंगे, हम उसमें train करेंगे और हम help लेंगे इन international wrestlers की जो आएंगे यहाँ पर, उनको train करेंगे। और दूसरा question, free tickets, हमने 10% of the tickets जो हैं approximately जो हमने जो कि free tickets मिलेंगे। क्या criteria क्या होगा, 10% किसको मिलेंगे? ये आप कह लें जैसे चैरिटीज़, चैरिटी ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं उनको जो है, और स्पेशल पर्सन जो होते हैं उनके लिए खास कोटा रखें, स्पेशल पर्सन्स। तो यकीनन ये बहुत ही अच्छा इवेंट होगा। थैंक यू सो वेरी मच इमरान शाह, ज़िशान बशीर, बॉम्बे द किलर, थैंक यू सो वेरी मच फॉर बीइंग विद अस, विश यू ऑल द बेस्ट। बादशाह खान, थैंक यू सो वेरी मच, टाइनी आयरन, एंड वंस अगेन वेलकम टू पाकिस्तान। लेट्स द जेंटलमैन, ये हमारे साथ थे, हमारे मेहमान, और इनकी जिस तरह से बात की कि हॉस्पिटैलिटी की बात, एंड बॉम्बे द किलर्स कंप्लेन दैट देयर इज अ लॉट ऑफ स्पाइसी फूड। तो इमरान, मैं ये कहूंगा कि आपने इनको वो जो कंप्लेन है स्पाइसी फूड की, वो थोड़ी सी कम करनी है, कुछ इनको हल्का खिलाना। इस्लामाबाद अगर जाएंगे तो वहां से इन्हें कंपैरेटिवली कम स्पाइसी फूड मिलेगा। थैंक यू सो वेरी मच।